फेंसिडिल डीएक्स एडवांस सिरप। फेंसिडिल डीएक्स एडवांस सिरप जो 100 ml की पैकिंग में आती है और ये खांसी और बलगम के लिए काम में आती है, जिसकी एमआरपी होती है 141। ये 100 ml में आती है और इसमें फॉर्मूले की बात करें तो इसमें डेक्सोमेथासोन 15 mg और फिनाइलफेरिन 5 mg और क्लोराफेनेमिन 2 mg होता है। इसको सुबह शाम खाने के बाद लिया जाता है। 5 से 10 ml लिया जाता है और खाने के बाद इसको पानी नहीं पीना ऊपर 10-15 मिनट तक। ये सूखी खांसी और गले में खराश हो तो उसके लिए बहुत ही बढ़िया सिरप है। अगर आपकी लंबी खांसी है और नहीं छू जा रही है तो इसके लिए बेस्ट सिरप है। आप ये मार्केट में हर मेडिकल स्टोर से ले सकते हैं।